नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल जीवन के रंग विद डॉक्टर सुनीता मिश्रा। वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिए। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, आज हम आपको खांसी से बचने के लिए बहुत अच्छे उपाय बताएंगे। कभी कभी खांसी पकड़ लेती है तो कुछ भी दवा कर लो, कोई भी सिरप पी लो, आराम नहीं आता। तो इस जिद्दी खांसी को आप घरेलू दवा से ठीक कर सकते हैं। आइए बताएं कैसे। भुनी हुई अदरक से खांसी के लिए गोलियां बनाने के लिए बहुत आसान तरीका। इसके लिए क्या क्या चाहिए आपको? 100 ग्राम अदरक, 100 ग्राम गुड़, 100 ग्राम शहद, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच इलायची पाउडर और थोड़ा सा नींबू का रस। विधि क्या है? अदरक को धोकर छील लें, कपड़े से पोंछ लें, छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। धीमी आंच पर तवे पर पैन में अदरक के टुकड़ों को हल्का भूरा होने तक भून लें। अदरक की खुशबू आने लगेगी और यह थोड़ी सूखी हो जाएगी। भुनी हुई अदरक को ठंडा होने के बाद मिक्सर या सिलबट्टे पर पीसकर पेस्ट बना लें। एक पैन में गुड़ को धीमी आंच पर पिघलाएं जब तक यह गाढ़ा सिरप न बन जाए। ध्यान रखें कि गुड़ जलने न पाए, इसे बीच बीच में हिलाते रहें। पिघले हुए गुड़ में ठंडा होने पर शहद, अदरक का पेस्ट, काली मिर्च पाउडर और इलायची पाउडर मिलाएं। इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिलाकर थोड़ी देर पकाएं, यह जब तक एक समान न हो जाए। आप चाहें तो थोड़ा नींबू का रस भी मिला सकते हैं। मिश्रण को हल्का ठंडा होने दें ताकि इसे हाथों से छू सकें। अपने हाथों में थोड़ा सा घी लगाएं। मिश्रण से छोटी छोटी गोलियां बनाएं। इन्हें एक प्लेट में रखें और ठंडा होने दें ताकि ये सख्त हो जाएं। गोलियों को एयरटाइट डिब्बे में रखें। इन्हें 2-3 हफ्ते तक इस्तेमाल किया जा सकता है। खांसी और गले की खराश के लिए दिन में 2-3 बार इन गोलियों का सेवन करें। आपको बहुत आराम मिलेगा और खांसी और बलगम की समस्या छूमंतर हो जाएगी। खांसी से बचने के लिए आप भुनी हुई लौंग में शहद मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। सोंठ में गुड़ मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं, तब भी आपको आराम आएगा। काढ़ा बनाइए। तुलसी, अदरक, लौंग को उबालकर थोड़ी हल्दी डाल दीजिए। उबालकर दिन में 2-3 बार गुनगुना पिएं तो आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। हमेशा ध्यान रखें, ठंडी चीज़ें ना खाएं। अगर आपकी कफ प्रकृति है तो ठंडी चीज़ों से बचें। गुड़, अदरक और शहद का सेवन आपके लिए बहुत लाभप्रद है। अदरक को उबालकर उसका काढ़ा भी पिएंगे तो भी आपको आराम देगा। लौंग को भूनकर काली मिर्च के साथ भूनकर पीसकर उसका पेस्ट बना लें और साथ में शहद या गुड़ गरम करके मिलाकर खाएं तो खांसी दूर भाग जाएगी। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने सुझाव कमेंट्स अवश्य दें। वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ ही अपने दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों को भी शेयर करें। धन्यवाद। नमस्कार।